क्या आपको पता है जमाई यानी यॉनिंग को अल्लाह ताला नापसंद करता है? देखिए, जमाई को अच्छा नहीं माना गया है, इसे जितना मुमकिन हो सके रोकें। जमाई को रोकना है, लेना नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला जमाई को नापसंद करता है। अल्लाह डिसलाइक्स यॉनिंग। ठीक है। आपने अक्सर देखा होगा कि कुछ लोग बहुत आवाज के साथ हाँ करके जमाई लेते हैं, है ना? और इतना मुंह खोल के जमाई लेते हैं कि ऑटोमेटिकली जमाई की आवाज ऊंची निकलती है। और इस तरह आवाज के साथ जमाई लेने को हम काफी नॉर्मल समझते हैं, जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला छींक को पसंद करता है, क्योंकि ये बाज दफा सेहत की अलामत है, और जमाई को नापसंद करता है। इसलिए जब तुम में से कोई छींके तो अल्हम्दुलिल्लाह कहे। लेकिन जमाई लेना शैतान की तरफ से होता है, इसलिए जब तुम में से किसी को जमाई आए तो वो अपनी कुव्वत और ताकत के मुताबिक इसे रोके। इसलिए